दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है बाइक बोन के एक और फ्रेश वीडियो में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम कंपेयर करेंगे हीरो सुपर स्प्लेंडर को बजाज V12 से। दोस्तों सबसे पहले इन दोनों बाइक्स के इंजन पे ध्यान दें तो इन दोनों ही बाइक्स में आपको मिलता है 125 सीसी का इंजन। और दोस्तों अगर हम बात करें ब्रेक्स की तो आपको दोनों ही बाइक्स में फ्रंट और रियर दोनों में आपको मिलते हैं 130 mm के ड्रम ब्रेक्स। साथ ही दोस्तों आपको बजाज V12 में फ्रंट में मिलता है 80 mm चौड़ा और 72 mm मोटा टायर, और रियर में आपको मिलता है 100 mm चौड़ा और 90 mm मोटा टायर। तो वहीं आपको सुपर स्प्लेंडर में फ्रंट और रियर दोनों में मिलता है 80 mm चौड़ा और 72 mm मोटा टायर। बात करें व्हील साइज की तो जहां आपको बजाज V12 में फ्रंट में मिलता है 18 इंच का व्हील और रियर में आपको मिलता है 16 इंच का व्हील, तो वहीं आपको सुपर स्प्लेंडर में फ्रंट और रियर दोनों में आपको मिलता है 18 इंच का व्हील। साथ ही अगर हम बात करें माइलेज की तो जहां बजाज V12 आपको देती है 60 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज, तो वहीं आपको हीरो सुपर स्प्लेंडर देती है 85 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज। तो अगर हम बात करें मैक्सिमम स्पीड की तो बजाज V12 की जो मैक्सिमम स्पीड है वो है 110 किलोमीटर पर आवर की, तो वहीं हीरो सुपर स्प्लेंडर की जो मैक्सिमम स्पीड है इससे थोड़ी कम है, यानी 90 किलोमीटर पर आवर की है। साथ ही दोस्तों आपको दोनों ही बाइक्स में मिलता है 13 लीटर का फ्यूल टैंक। साथ ही दोस्तों अगर हम बात करें लेंथ की तो बजाज V12 जो है 2.04 मीटर लंबी है, तो वहीं हीरो सुपर स्प्लेंडर 2 मीटर लंबी है। और दोस्तों अगर हम बात करें हाइट की तो जहां बजाज V12 की जो हाइट है वो है 1.06 मीटर की, तो वहीं हीरो सुपर स्प्लेंडर की जो हाइट है वो है 1.09 मीटर की। साथ ही दोस्तों अगर हम बात करें ग्राउंड क्लियरेंस की तो जहां आपको बजाज V12 में मिलता है 16.5 सेंटीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस, तो वहीं आपको हीरो सुपर स्प्लेंडर में मिलता है 15 सेंटीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस। दोस्तों अगर हम बात करें इन दोनों बाइक्स के एक्स शोरूम प्राइस की तो जहां बजाज V12 की जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है 57,000 रुपए, तो वहीं हीरो सुपर स्प्लेंडर की जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है 56,000 रुपए। और दोस्तों अगर हम ओवरऑल बात करें तो जो हीरो सुपर स्प्लेंडर है वो आपको बजाज V12 से थोड़ा बेहतर लगेगा, क्योंकि ये आपको सस्ते में अच्छी बाइक मिलेगी, क्योंकि आपको देगी 85 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज। और दोस्तों अगर आप चाहते हैं थोड़ा अच्छा लुक तो आपके लिए फिर बजाज की V12 बेस्ट है, पर ये आपको थोड़ा माइलेज कम देगी, बाकी सब कुछ लगभग लगभग सेम है आपको। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।